स्टूडेंट्स, वेलकम टू प्रियंका लर्निंग एकेडमी। स्टूडेंट्स, जैसा कि हमने पिछले वीडियो में आपको वॉवेल्स बताया और वॉवेल कितने होते हैं, वॉवेल 5 होते हैं। कौन कौन से होते हैं? ए, ई, आई, ओ, यू 5 होते हैं। तो हमने साउंड ऑफ ए बताया, साउंड ऑफ ई बताया, साउंड ऑफ आई बताया, साउंड ऑफ यू ओ बताया। आज हम आपको बता रहे हैं साउंड ऑफ यू। क्या बता रहे हैं? साउंड ऑफ यू। तो देखिए, साउंड ऑफ यू के हम कुछ वर्ड्स बताएंगे आपको। और हाँ, ये वर्ड्स ऐसे हैं कि जिसमें अगर यू लेटर का यूज हुआ है, लेकिन हम जब बोलते हैं तो हमारा उच्चारण यू का नहीं होता है। जैसे देखिए, NUT, इसको न्यूट तो नहीं पढ़ेंगे हम लोग, न्यूट पढ़ेंगे नहीं, क्योंकि NUT नट होता है। क्या होता है? NUT नट। साउंड ऑफ यू, यू तो हमने लेटर तो यूज किया यू का, लेकिन साउंड हमारा यू का इसमें नहीं आता है। ओके, तो ऐसे कुछ वर्ड्स हैं जिसमें साउंड ऑफ यू जो उच्चारण होता है यू का, वो उच्चारण नहीं मिलेगा आपको। लेकिन हाँ, कुछ वर्ड्स ऐसे भी हैं जिसमें आपको यू का उच्चारण मिलेगा। ओके, तो चलिए आपको हम वर्ड्स बताते हैं। NUT नट। अब देखिए, PUT पुट, PUT पुट। इसमें देखिए यू का साउंड आ रहा है ना, PUT पुट, यू का साउंड आया। और इसमें देखिए NUT नट, यू का साउंड आया नहीं आया। क्लियर? तो हम यू वर्ड लेटर का यूज कर रहे हैं, लेकिन कहीं कहीं पे आप जो वर्ड बनाएंगे या वर्ड हम लिख रहे हैं उसमें यू साउंड आएगा, लेकिन कुछ वर्ड्स ऐसे भी हैं जिसमें यू साउंड नहीं आएगा, लेकिन हम यू लेटर का यूज कर रहे हैं। BUT बट, है ना। इसके बाद आपका क्या है? UP अप, आया ना। GUN गन, यू का साउंड नहीं आ रहा, लेकिन लेटर हम यू का यूज किए हैं। RUN रन। BUG बग। HUT हट। FUN फन। और हमारे कौन से वर्ड है? TUG टग। एक बार रिपीट कर लेते हैं। एक वर्ड RUG रग। ओके, एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं आपका। NUT नट, PUT पुट, BUT बट, UP अप, FUN फन, GUN गन, RUN रन, BUG बग, HUT हट, TUG टग, RUG रग, FUN फन, है ना। ये हमारे क्या थे? साउंड ऑफ यू। आपको अगर साउंड ऑफ यू से कुछ वर्ड्स आपको और भी आपको समझ में आते हैं तो आप उसको भी लर्न कर लीजिएगा। ओके, तो आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आएगा तो आप इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। ओके, थैंक यू।